तो क्या हाल चाल है दोस्तों, मेरा नाम है बाबी एंड आप देख रहे हैं breaktimetech.com। जो लोग YouTube में वीडियो बनाते हैं या तो वो कोई कंटेंट क्रिएट करता है, जैसे कि पॉडकास्टिंग हो गया या तो वॉइस ओवर हो गया, ये सब जो लोग करते हैं उनके लिए सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज होता है वो है उनका वॉइस या तो ऑडियो बोल सकते हैं। तो सबसे ज्यादा जिनमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए वो है हमारा ऑडियो। लेकिन लोग क्या करते हैं, वो डीएसएलआर कैमरा खरीद लेते हैं या तो कोई कुछ और चीज खरीद लेता है, जो कि अभी पहले से बिगिनर्स के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है अपना ऑडियो और माइक। हम भी एक इन्वेस्टमेंट किए हैं जो कि है Zoom H1n माइक के ऊपर। सो इसका आज अनबॉक्सिंग करेंगे एंड आपको फुल रिव्यू देंगे, उसके क्या प्रोसेस कौन से एंड इसको कैसे सेटअप करेंगे, सबके बारे में आज आपको बताएंगे। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले वो काम करना है, उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो Zoom H1n माइक है ये है एक अपग्रेड वर्जन Zoom H1 का। Zoom H1 का आप नाम बहुत ज्यादा सुना होगा, बहुत ज्यादा प्रोफेशनल वीडियो क्रिएटर्स इसको यूज करते हैं, तो उसका ये अपग्रेड वर्जन है। तो मैंने भी इसको Amazon से ऑर्डर किया था, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो उसको जाके परचेज कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले अपना वीडियो देखना है। तो ये है हमारा Zoom H1 का हैंडी रिकॉर्डर माइक। तो इसको सबसे पहले फाड़ लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इसके पीछे क्या लिखा है। सम फीचर्स इसका दिया है एंड ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर 2 सॉफ्टवेयर का नाम दिया है, जिसका कि जो की होता है वो अंदर आपको मिलेगा एंड बहुत ही अच्छा पैकेजिंग है। इसका जो कवर है वो देखने के लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये है Zoom H1n हैंडी रिकॉर्डर। इसका साइड में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी लिखा है एंड पीछे की तरफ भी है एंड साइड में लिखा है। तो हमारा चाकू रेडी हो गया है, अभी इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं नीचे साइड में खोल दिया, लेकिन ऊपर साइड में खोलना चाहिए। तो देखते हैं क्या है अंदर। खुल जा सेम। ओ ये तो उल्टा खुल गया शायद, चलेगा। तो ये जो पन्निया है उसको बाद में देखते हैं। सबसे पहले हम अपना प्रोडक्ट देखेंगे। तो ये जो कुछ बैटरी मिला है, देखिए ये है AAA का 2 बैटरी मिला है, जो कि नॉन रिचार्जेबल है। ये है मैक्सेल अल्कालिन बैटरी है। तो इसको साइड में रखते हैं। सबसे पहले अपना प्रोडक्ट में देखते हैं। ये है अपना जो माइक, उसको पहले ओपन कर लेते हैं। बहुत ही लाइट वेट है एंड
प्लास्टिक से बना हुआ है, तो इसको साइड में रख लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो और कुछ तो नहीं है। ये जो पन्निया है यहाँ पर देखिए आपको यूजर गाइड मिल जाता है इस तरह का। उसके बाद ये है क्विक गाइड, कैसे इसको इस्तेमाल करते हैं, इसको हम बाद में पढ़ लेंगे। उसके बाद ये देखिए, ये है वो जो एप्लीकेशन में बोल रहा था उसका जो की है, ये है वो की, एक्टिवेशन की। तो अभी इन सबको साइड में रखते हैं और अपना प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं। तो ये हमारा माइक, सबसे पहले इस पे अपना जान डालते हैं, तो उसको बैटरी इस पे इंस्टॉल करते हैं। तो आपको इस तरह का बैटरी देखने के लिए मिल जाएगा जो कि है नॉन रिचार्जेबल बैटरी। तो मैं आपको एक सजेशन दूंगा, आप चाहे तो ड्यूरेसेल का एक बैटरी एंड उसका चार्जर मिलता है जो कि है करीबन 1400 रुपीज। तो उसको आप फ्लिपकार्ट या अमेजोन से दोनों पे अवेलेबल है, उसको मंगा लीजिए। उससे क्या फ़ायदा होगा कि आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो वहाँ पर तो ऐसे बैटरी खरीद के पकाना पॉसिबल नहीं है, एंड आप उसको अपना जो पावर सप्लाई भी नहीं दे सकते। अगर आपके पास पावर बैंक है तो दे सकते हैं, लेकिन अपने लैपटॉप से नहीं दे सकते। तो वहाँ पर आपको ये जो रिचार्जेबल बैटरी आपको काम में आएगा। तो अभी तो रिचार्जेबल बैटरी मेरे पास नहीं है, तो इससे काम चलाना पड़ेगा। तो अपना ये छुरी है, कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। एंड इसका जो बैक साइड है, यहाँ पर इसका जो बैटरी कंपार्टमेंट है, यहाँ पर हम इसको इंस्टॉल करेंगे। तो ये जो है ये है AAA बैटरीज, ध्यान रखिएगा, AAA बैटरी। तो हमने यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर दिया है। सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। ओके, ओपन करने के लिए तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम इसका जो डिजाइन प्रोसेस है इसको हम सबसे पहले देखते हैं। तो इसका जो फ्रंट साइड है, ये बैक साइड है, ये जो है राइट हैंड साइड है, एंड ये है लेफ्ट हैंड साइड। तो सबसे पहले हम फ्रंट साइड का देखेंगे। फ्रंट साइड में यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिलेगा एक डिस्प्ले जो कि है 1.25 इंच का एक LCD डिस्प्ले है। तो ये हो गया डिस्प्ले। उसके ऊपर आपको एक लेबलर मिलेगा। लेबलर मतलब यहाँ पर आप ऑडियो को लेबल कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आता है तो कोई बात नहीं, इसके अंदर आपको जो 4 स्विच मिलता है उसमें एक ऑटो लेवल का स्विच है, उसको अगर आप क्लिक कर देंगे तो ये जो माइक्रोफोन है ये अपने आप ही आपका जो ऑडियो का लेवल सेट कर लेगा। और 3 जो स्विच है वहाँ पर है ऑडियो में क्या होगा, ऑडियो में आप उसका जो क्वालिटी है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि 24 बिट हो गया, 48 बिट हो गया, ये सब आप इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद है लो कट में आप एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी तक आपका ऑडियो को सेट कर सकते हैं। थर्ड में है लिमिटर में भी ऐसा है, आप एक लिमिट तक रख सकते हैं इसको। उसके बाद नीचे आप एक ये जो स्विच है ये है आपका रिकॉर्डिंग का, इससे आप रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर सकते हैं एंड रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर सकते हैं, समझ गए। उसके बाद ये तो है अपना, जब आप इसको सुनने के लिए आपका ये जो स्पीकर दिया गया है नीचे, इससे भी आप सुन सकते हैं। और दूसरा इसका जो लेफ्ट हैंड साइड में एक आउटपुट के लिए आउटलाइन दिया गया है। तो यहाँ पर आप अपना जो ईयरफोन है उसको यहाँ पर लगा के आप भी सुन सकते हैं इसको। तो उसके पास जो 2 बटन दिया गया है आप देख सकते हैं, ये है वॉल्यूम बटन, ये है वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन, इससे भी आप इसको सुन सकते हैं। नेक्स्ट है, जब आप सुन रहे हैं तो यहाँ पर देखिए ये है
पॉज का बटन, इसको अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका ऑडियो पॉज हो जाएगा। एंड ये है आपका प्ले का बटन, ये है बैकवर्ड एंड ये है फॉरवर्ड। नेक्स्ट इसका जो राइट हैंड साइड में आपको 1 2 3 4 5 चीजें। तो सबसे पहले ये है लाइन इन, मतलब आपके पास अगर कोई लेवलियर माइक है या कोई शॉटगन माइक है, जैसे कि हमारा आता है बोया का BYM1, जिसका कि वीडियो मैंने पहले से बना रखा है, आपको यहाँ पर जो भी है यहाँ पर आपको कार्ड में मिल जाएगा। तो उसके आप देख सकते हैं उसी तरह के माइक इस पे मतलब यहाँ पर इंसर्ट करके आप उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा आपका ऑडियो मिल जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर है आपका क्या SD कार्ड स्लॉट, मतलब ये आपको एक बात बताता हूँ, ये एक टोटल रिकॉर्डर है, मतलब आप इससे रिकॉर्डिंग भी करेंगे और यहाँ पर स्टोर भी हो जाएगा। इसके लिए आपको यहाँ पर दिया गया है माइक्रो SD कार्ड का स्लॉट। यहाँ पर आपको मैक्सिमम 32 GB का माइक्रो SD कार्ड आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो मैंने ऑर्डर किया था 32 GB का सैमसंग का, ये हो गया। और इसको हम यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। तो नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, ये है डिलीट बटन, इसको अगर आप दबाएंगे तो आपका जो फाइल आप सिलेक्ट कर रहेंगे वो डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए पावर ऑन एंड ऑफ बटन, इसको नीचे करेंगे एंड ऊपर करेंगे तो आपका जो पावर ऑन होगा एंड पावर ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, ये है आपका USB केबल के लिए एक स्लॉट दिया गया है, ये है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आपका जो अगर पावर सप्लाई दिया होगा, अगर आपका बैटरी खत्म हो गया तो क्या करेंगे, पावर सप्लाई यहाँ पर देंगे एंड इसको आप एक USB माइक की तरह भी यूज कर सकते हैं। आपका कंप्यूटर में इसको आपको कंप्यूटर में इसको इंसर्ट करेंगे एंड यहाँ पर आपको ऐसे USB माइक की तरह भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आप इससे आपका जो रिकॉर्डेड फाइल है उसको भी निकाल सकते हैं अपने कंप्यूटर या अपने PC पे। तो ये हो गया इसका ओवरव्यू। एंड पीछे की तरफ बोल गए थे, पीछे की तरफ ये तो मैं दिखा दिया था, ये आपका है बैटरी कंपार्टमेंट एंड यहाँ पर एक स्क्रू दिया गया है जिससे कि आप अपने जो ट्राइपॉड होता है, मिनी ट्राइपॉड होता है, उसको भी आप यहाँ पर लगा के रख सकते हैं। तो मेरा जो ट्राइपॉड है वो अभी कहाँ है पता नहीं, तो अभी दिखा देता नहीं तो अगर नहीं हो तो आप ऐसे टेबल पे ऐसे रख के भी आप वीडियो को रिकॉर्ड मतलब ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये हो गया इसका ओवरव्यू। तो सबसे पहले इसको हम माइक्रो SD कार्ड को इस पे लगाते हैं। सबसे पहले ये हो गया हमारा चक्कू, फेवरेट चक्कू हमारा है। तो अगर आप भी चाहते हैं इस मेमोरी कार्ड को ऑर्डर करना तो इसका भी लिंक मैं नीचे आपको अमेजन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां से इसको ऑर्डर कर सकते हैं। ये देखिए, ये है अपना 32 GB का मेमोरी कार्ड। इसको सबसे पहले हम इसको यहाँ पर इंस्टॉल कर लेते हैं, इंसर्ट कर लेते हैं। सॉरी, इसका इन कहाँ पर है, इस तरह उल्टा लगा दिया सर, हाँ इस तरह। तो हमने अभी अपना माइक्रो SD कार्ड को यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है एंड अभी अपने को पावर ऑन करना है। यहाँ पर देखिए, ये पावर ऑन का स्विच है, थोड़ा फोकस हो जाए, इसको हम क्या करेंगे, इसे नीचे ला देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं एक रेड लाइट यहाँ पर जलेगा एंड इसका जो डिस्प्ले है ये ऑन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा, लेकिन ये टच स्क्रीन वाला डिस्प्ले नहीं है, इसलिए आपको ये जो 4 स्विच है इससे आपको काम चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ऑटो लेवल का जो स्विच है इसको अगर क्लिक करेंगे तो ये राइट मतलब ओके होगा। ओके,
तो हमारा अभी पूछ रहा है कि अपना डेट एंड टाइम सेट करने के लिए, तो अभी लो कट एंड लिमिटर वाला जो स्विच है उसको हम यूज करेंगे। अभी 2020, उसके बाद मंथ में अभी चल रहा है 11 एंड डेट में 1, परफेक्ट। उसके बाद अभी टाइम कितना हुआ है, अभी टाइम हुआ है 3:13, तो इसको सर्च कर देते हैं 3 एंड 13, ओके। उसके बाद नेक्स्ट, हो गया है हमारा डन। अभी एसडी कार्ड को सर्च करेगा, हमने तो पहले से ही एसडी कार्ड इसमें इंसर्ट कर दिया है। तो अभी देखिए यहाँ पर सब सेटअप हो गया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे अपना जो ऑडियो वाला स्विच है इसको हम दबाएंगे। देखिए तो यहाँ पर देखिए रिकॉर्डिंग फॉर्मेट, बहुत सारा फॉर्मेट है। तो आप सबसे ज़्यादा जो अच्छा है वो है अपना 48K एंड 24 बीट। अदरवाइज MP3 वाला भी है, लेकिन MP3 वाला इतना ज़्यादा यूज नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए लो कट में आप यहाँ पर रखिए, ऑफ रखिए, अदरवाइज आप 80 हर्ट्ज तक रखिए अगर आप रूम में इसको रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। थर्ड में है आपका ये जो है लिमिटर को ऑफ रख सकते हैं या तो ऑन रख सकते हैं। अगर आप कहीं बाहर में शूट कर रहे हैं तो आप इसको ऑन कीजिए, अदरवाइज इसको ऑफ रखिए। उसके बाद ये है हमारा क्या, ऑटो लेवल वाला स्विच को आप इसको अगर आप बिगिनर्स है तो आप ऑटो लेवल को ऑन कर दीजिए, क्योंकि जो लेवल है देखिए यहाँ पर ये जो लेवल्स है अगर आपको पता नहीं है तो इसको ज़्यादा छेड़िएगा मत, इसको ऑफ रखिए। और कुछ टाइम बाद आप जब जान जाएंगे ये जो लेवल है तो आप इसको यूज कर सकते हो। अदरवाइज मैं बोल दूंगा आपको ये जो लेवल्स है आप 5.5 से 10 तक आप रख सकते हैं। आपका जो अगर आप रूम में रहते हैं इतना है। एंड नेक्स्ट आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रिकॉर्ड वाला ऑप्शन है, स्विच है, इसको जैसे ही क्लिक करेंगे एक रेड कलर का एक लाइट जलेगा, मतलब आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद जब भी इसको बंद करने का टाइम आ गया तो उसके जैसे ही ऑन उसको क्लिक करेंगे तो रिकॉर्डिंग आपका स्टॉप हो गया है। तो अभी एक रिकॉर्डिंग हमारा रिकॉर्ड हो चुका है। तो डिजाइन में और एक चीज रहता है जो है इसका बॉडी। तो इसका जो बॉडी है ये एक मैट फिनिश ब्लैक कलर प्लास्टिक के साथ आता है, जो कि फ्रैगाइल होता है, जो कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। तो रेकमेंड किया जाता है उसके साथ एक एप्लीकेशन का एक टूल आता है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी आप जाके खरीद सकते हैं। तो क्या होगा, ये ज़्यादा सेफ रहेगा। तो हमारा डिजाइन कंप्लीट हो गया एंड उसका सेटअप प्रोसेस कंप्लीट हो गया। एंड अभी बात करते हैं उसका माइक्रोफोन। अभी यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 2 माइक्रोफोन है, मतलब ये आपको 360 का ऑडियो आपको सुनाई देगा। मतलब कुछ ईयरफोन होता है जहाँ पर आपको एक यूनिडायरेक्शनल आपको साउंड सुनाई देगा, लेकिन ये ऐसा नहीं है। आप कोई भी डायरेक्शन से आप यहाँ पर ये साउंड रिकॉर्ड कर सकता है, तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा माइक है। बाकी जितने भी सारे माइक होता है वहाँ पर आप देख सकते हैं, वहाँ पर क्या होता है, एक माइक होता है, लेकिन यहाँ पर आपको 2 माइक मिलेगा, सेम टाइप का 2 माइक मिलेगा। तो आप समझ सकते हैं कितना अच्छा आपका ऑडियो एक्सपीरियंस होने वाला है। नेक्स्ट हम इस माइक का कुछ सैंपल आपको सुनाएंगे एंड इसको कंपेयर करेंगे अपना BY-M1 बोया का BY-M1 माइक के साथ। हेलो, ये जो आप साउंड सुन रहे हैं ये है बोया का BY-M1 माइक से। तो नेक्स्ट हम जो साउंड सुनने वाले हैं वो है Zoom H1N से। ओके, हेलो, अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं वो है
Zoom H1n से। तो मुझे कमेंट करके बताइए इसका जो साउंड क्वालिटी है ये आपको कैसा लगा। तो फाइनली बात करते हैं इसका प्राइस के ऊपर। तो इसका अमेजन एंड फ्लिपकार्ट में इसका जो प्राइस है वो है 6900 के आसपास है। आप समझ लीजिए 7K के आसपास है। लेकिन ये जो सेल चल रहा था, जैसे कि फ्लिपकार्ट का बिग बिलियन सेल एंड अमेजन का ग्रेट इंडियन सेल, वहाँ पर इसको आप 6K के नीचे भी पा सकते हैं। तो मैं रेकमेंड करूँगा कि इसको आप कोई सेल से खरीदें, क्योंकि 1K का जो डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। एंड इसका जो बाइंग लिंक है, बेस्ट बाइंग लिंक है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाके आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। अब खरीदना है तो खरीदिए, नहीं खरीदना है तो भी कोई बात नहीं। नेक्स्ट ये सैमसंग का जो मेमोरी कार्ड है, इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी आप जाके बाय कर सकते हो। तो आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त करते हैं। तो आपको ये माइक कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।